कागज़ के टुकड़े, सिक्कों की खनखनाहट मुझे बहुत भाती थी, इसलिए उन सिक्कों को ज़मीन से कुरेदता रहा। लखनऊ की गलियों में नहीं, फ़ातिमा महल में बसता था। हम सफ़र मेरा महलों की शान रखता था। उम्र में मुझसे कुछ 17 साल ही बड़ा था, तो क्या हुआ, वो मेरी जवानी पर और मैं उसकी हवेली पर फ़िदा था। सिक्कों से मोहब्बत इतनी शिद्दत से थी, बेगम बना उसे, मैं उसकी हवेली में आ बसा था। कागज़ के टुकड़े, सिक्कों की खनखनाहट मुझे बहुत भाती थी, इसलिए उन सिक्कों को ज़मीन से कुरेदता रहा। चंद लोग और भी हवेली में आ बसे, ना उनसे दोस्ती और ना ही किराया बढ़ा सका। हमारी रंजिशों की आवाज़ें बेगम भी सुन लेती थी। मैं नीचे रहता था और वो ऊपर सोती थी। शायद वो मुझसे खफा थी। कागज़ के टुकड़े और सिक्कों की खनखनाहट मुझे बेहद भाती थी, इसलिए उन सिक्कों को ज़मीन से कुरेदता रहा। 100 सालों वाली हवेली की दीवारें अब थक सी गई लगती हैं। पुराने लगे आम के पेड़ की टहनी अब पक सी गई लगती है। पुरातत्व वाले कह रहे हैं, नाजायब घर बनवाएंगे। काले कोट वाले बाबू इसे बिल्डर को बिकवाएंगे। हम दोनों की रंजिशों का शायद ये दोनों ही मुनाफा कमाएंगे। कागज़ के टुकड़े और सिक्कों की खनखनाहट मुझे बहुत भाती थी, इसलिए उन सिक्कों को ज़मीन से कुरेदता रहा। बेगम इंतज़ार में थी, कब लंदन वाले आशिक से मिल पाएंगी। मैं बैठा रहा इंतज़ार में, कब वो अल्लाह से मिल पाएंगी। उनकी अल्लाह से मुलाकात ही तो मुझे हवेली दिलवाएगी। 150 रुपये का महंगा कफन और 6 गज ज़मीन तैयार करवाई थी, पर बेगम ने फिर एक बार दी रुसवाई थी। कागज़ के टुकड़े और सिक्कों की खनखनाहट मुझे बहुत भाती थी, इसलिए उन सिक्कों को ज़मीन से कुरेदता रहा। वो चंद लोग सरकार के मोहरे बन रह गए और मेरे सिक्के कोट वाले बाबू की दलीलों में बह गए। डॉक्टर बाबू ने संदेशे बेगम को खूब पहुंचाए थे। पुराने आशिक से मिलवा कर उसको हवेली 1 रुपये में बिकवा कर उसको जन्मदिन शान से बेगम ने मनाया था। अपने आशिक के पास भाग तलाक मुझसे मंगवाया था। सिक्के तो मेरे सारे सपनों की तरह ही बह गए। मिर्ज़ा अब हवेली में नहीं, तांगे में रह गए। कागज़ के टुकड़े और सिक्के मुझे बहुत भाते थे, इसीलिए ज़मीन पर उन सिक्कों को कुरेदता रहा। गुलाबों और सिताबों अब भी नाचती हैं। गुलाबों और सिताबों अब भी नाचती हैं, पर सिक्के अब आवाज़ नहीं करते। कागज़ के टुकड़े और खनकती आवाज़ें अब मुझे भाती नहीं। लालच भरी ज़िंदगी अब रास आती नहीं। लालच भरी ज़िंदगी अब रास आती नहीं।